हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो इस वाली वीडियो में मैं बताऊंगा जो झंझारपुर का कंस्ट्रक्शन किस तरह से चल रहा है, तेज़ी में है, कब तक बनेगी, ये सब इन्फॉर्मेशन दूंगा मैं इस वाली वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जी हाँ, झंझारपुर का जो काम चल रहा है वो बहुत तेज़ी से चल रहा है। मेरे हिसाब से मार्च अप्रैल तक शायद यहाँ पे बड़ी लाइन चलेगी और आप देख सकते हैं बहुत ही तेज़ी से कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। लग रहा है जो मार्च तक चलेगी यहाँ ट्रेन, और पहले यहाँ छोटी लाइन चलती थी और लग नहीं रहा था कि कभी यहाँ पे बड़ी लाइन चलेगी भी, क्योंकि यहाँ का ग्रोथ बहुत ही कम था। और अब धीरे धीरे आप देख सकते हैं मोदी के आने के बाद बहुत अच्छा ग्रोथ हो रहा है और देख सकते हैं। और यहीं सामने में सिटी मॉल एंड मेगा मार्ट खुला है, मॉल जो स्टेशन के बगल में ही है, आप देख सकते हैं। और इस वाली वीडियो में इतना ही। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगली वीडियो में बहुत जल्दी लाऊंगा। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय, और सब्सक्राइब कर दें हमारे इस चैनल को। थैंक यू।